Good morning, students. Good morning, parents. Welcome back to NCERT Online. I am Mithun Sarkar, your online teacher, and I always come with these types of educational video. So subscribe the channel and stay with your teacher. Student, today we will discuss a new story from our book, The Yellow Butterfly. So I write here competency reading because you know that first day it is always reading. And I write here, you will be able to enjoy the story and read properly. So you will read it properly and you will enjoy the story. Okay, so let's start. You will read with me. The Yellow Butterfly. A yellow butterfly flew around in Sonu's garden. एक yellow butterfly, एक हरे रंग का butterfly Sonu का garden में क्या कर रहे थे? उड़ रहे थे. सोनू saw the butterfly. सोनू butterfly को देखा. He ran to catch it. वो उसको पकड़ने गया. The butterfly flew to the rose bed. Butterfly एक लाल कलर का रोज के ऊपर चला गया. It sat on a red rose. ये लाल कलर का फ्लावर के ऊपर जाके बैठा. Now I can catch it. हम अभी इसको पकड़ सकते. Said सोनू. सोनू ने बोला. He walked slowly and silently to catch the butterfly. सोनू धीरे धीरे धीमे धीमे उसको पकड़ने गया. Okay, he came closer and still closer. But then वो और भी पास आया. But उफ, flew the butterfly. Butterfly फिर से उड़ गया. Where did the butterfly go? Butterfly ये कहाँ चला गया? Near the garden was a pond. पास में एक तालाब था. In the pond was a white lotus. और उस तालाब में एक व्हाइट कलर का एक लोटस फ्लावर था. Around it grew round leaves. और उसका एक पत्ते था वो राउंड शेप का. They floated in the water. वो पानी के ऊपर तैर रहे थे. The butterfly sailed on a floating leaf. Butterfly वही जो लीफ है पत्ते के ऊपर सेल कर रहे थे. सोनू went fast into the water and off flew the butterfly. सोनू धीरे धीरे पानी को तैरते हुए आगे बढ़ा. But off flew the butterfly. वो फिर से चला गया. Where was it? कहाँ गया? सोनू looked up. सोनू इधर उधर देखा. He looked down. वो नीचे देखा. ऊपर देखा. Near the wall was a peach tree. पास में क्या था? एक peach tree था. एक flower का tree था. पेड़ था. It had pink flowers. और उसका pink color का flower भी थे. The butterfly sat on a pretty flower. Butterfly एक सुंदर सा flower के ऊपर बैठा. I can catch you. अभी हम तुम्हें पकड़ सकते हैं. Shouted सोनू. सोनू चिल्ला के बोला. He climbed up the tree. वो पेड़ के ऊपर चढ़ा. He climbed. वो और भी ऊपर चढ़ा. But लेकिन back it flew. वो पतंग फिर से उड़ गया. Butterfly फिर से चला गया. Down from the tree. नीचे वो चला गया. Then back it flew. Okay, वो फिर से उड़ गया. सुनो जान डाउन टू. सुनो भी नीचे जंप करा. कूद के पड़ा. He chased the butterfly. वो उसको पीछे भागा. क्योंकि वो उसको पकड़ना चाहते थे. From the rose. पहले रोज से. To the lotus. Then lotus. And up the peach tree. वो peach tree के ऊपर भागा. But लेकिन क्या हुआ? लेकिन उसको नहीं मिला. He could not catch the butterfly. वो butterfly को पकड़ नहीं सका. सोनू could not see it at all. सोनू कभी उसको नहीं मिला. वो ढूंढ रहे थे लेकिन उसको नहीं मिला. He looked everywhere. वो हर जगह में उसको ढूंढ लिया. At last he saw the butterfly. लास्ट में वो उसको butterfly को देख पाया. Where? There was a big spider's web in the peach tree. वो एक बड़ा सा मक्खी का जाल में फंस गया. The butterfly was caught in the spider web. वो बड़ा मस्सी का एक वेब से नेट है उसमें फंस गया. वो पकड़ गया. It
looked sad as he tried to escape. ये बहुत उदास लग रहे थे, बहुत कुछ लग रहे थे और वो उसको छुड़ाने का कोशिश कर रहे थे. It fluttered its wing. वो उसको जो दाना होता है उसको क्या तैर रहे थे, उसको झप रहे थे. It twisted and turned. वो उसको इतना खींच गया और वो उसको इधर उधर घूम रहे थे. But it could not escape. लेकिन वो खुद को छुड़ा नहीं पाया. The spider web held it tight. स्पाइडर वेब उसको जोर से पकड़ लिया. Poor butterfly. ये वेरी वेरी poor. ओके, पोर किसको कहते हैं? इसका कोई काम ही नहीं है. काम नहीं है मतलब इधर कोई काम का बात नहीं कर रहा था. उसका कोई आसपास नहीं है, खाना नहीं मिलता है, नहीं मिलता है. लेकिन इधर वो छोड़ा नहीं सकते खुद को, इसको पोर बटरफ्लाई कह रहा है. इन द मिडिल ऑफ द वेव, वो बीच में फंस गया. कहा वही वेब में वॉज ए बिग स्प्रेडर. कहा एक बड़ा सा स्प्रेडर था. इट लुक्ड हंग्री. उसको वो भूखा लग रहे थे. It wanted to catch the butterfly. और वो butterfly को पकड़ने आ रहे थे. Okay, closer and closer crawled the black spider. और black spider जो काला रंग का spider था वो उसको पास में आ रहे थे. Before the hungry spider could grab it. अगर वही हंगरी जो खुद भूखे स्पाइडर थे उसको पकड़ने से पहले सोनू भगा एंड ही कॉट द बटरफ्लाई. वो बटरफ्लाई को पकड़ लिया. इट वॉज सो प्रीटी. बटरफ्लाई इसके बिलेटबिले के बाद बात कर रहा है. ये बहुत अच्छा था. इट हैड ब्राउन स्पॉट्स ऑन इट्स येलो विंग्स. येलो जो डाना है उसमें ब्राउन कलर का छोटा छोटा स्पॉट था. सोनू लव द बटरफ्लाई, लिटिल बटरफ्लाई. सोनू छोटा जो पतंग है बटरफ्लाई का बहुत प्यार करने लगा. बट इट लुक्ड सैड इन सोनूज हैंड. लेकिन वो सोनू का हाथ में भी अच्छा नहीं लगा. सोनू वांटेड इट टू बी हैप्पी. सोनू चाहते थे वो खुश रहे. ओके, नेक्स्ट देखते हैं. गो सेड सोनू, फ्लाई अवे. जाओ, चला जा सोनू बोला और उसको वो छोड़ दी, उड़ा दी. ही लेट द बटरफ्लाई को, वो उसको जाने दिया, बटरफ्लाई को जाने दिया. इट सैट ऑन द रेड रोज, वो फिर से रेड रोज के ऊपर बैठा. इट फ्लू टू द पीस ट्री, वो फिर से पीस ट्री के ऊपर जाके उड़ा. देन सेल्ड ऑन ए लोटस लीफ, और लोटस लीफ के ऊपर सेल्ड पानी को तैर के गया. इट फ्लू मेरीली फ्रॉम फ्लावर टू फ्लावर, यो धीरे धीरे वो फ्लावर के एक फ्लावर से दूसरा फ्लावर के ऊपर चला गया. सोनू वॉच्ड इट फ्लाई एंड फ्लाई, सोनू देखा, देखते रहा, वो उड़ रहा है. द बटरफ्लाई फ्लू ऑल अराउंड सोनूज गार्डन. बटरफ्लाई सोनू का जो गार्डन है हर जगह में उड़ने लगा. हैप्पी एंड फ्री वंस अगेन, और फिर से खुश और फ्रीडम देन फ्री हो गया है. और इस कहानी को कौन लिखा? नीलिमा सिन्हा. दिस इज रिटन बाय नीलिमा सिन्हा. तो बच्चे ये है हमारा कहानी. चलो उस न्यू वर्ड का मीनिंग भी देख लेते हैं. एस्केप, एस्केप मीन्स छोड़ना, छोड़ने का कोशिश. ओके, पॉन्ड तालाब, पीस एक ट्री है, क्लाइम चढ़ना, कैच पकड़ना, मिडिल मीन्स बीच में, हंग्री के, फ्लॉट मीन्स तैरना, शाउट में चिल्लाना, सेस मीन पकड़ने चाह. ओके स्टूडेंट्स, आई होप ये क्लास तुम्हें अच्छा लगा और ये कहानी भी बहुत मजेदार लगा. इस तरह से नया नया कहानी तुम हमेशा सुनते रहोगे क्योंकि ये हमारा बुक से लिया गया है. ठीक है, तो इस तरह से पढ़ते रहो तुम्हारा सर के साथ और इसको रीडिंग भी करो, प्रैक्टिस करो. अगले दिन हम लोग इसका क्वेश्चन आंसर लेके आएंगे. ठीक है, ओके. इफ यू आर न्यू इन दिस क्लास, इफ यू आर न्यू इन दिस चैनल, यू कैन शेयर, यू कैन सब्सक्राइब द चैनल. ओके, सो दिस ऑल फॉर टुडेज क्लास. थैंक यू.